एवरीवन, आप सभी लोग कैसे हो? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आप सभी लोग को प्रणाम, नमस्ते, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो फ्रेंड्स, बज गया है 6। बाप रे, 6:08 हो गया। तो थोड़ा सा पेट दर्द होता है, एक वजह से कुछ अच्छा नहीं लगता है को। मतलब जो काम ज़बरदस्ती जैसे कर्म करे पर जन जरूरी वाला काम रहा था तो जरूरी वाला। और तो फ्रेंड्स, बर्तन पोछा हो गया है और कपड़ा फोल्ड करके रख दे। अब चलिए बोरा काट ले। तो बोरा काट ले हैं। और फ्रेंड्स, पहले के पुरानिया लोग जैसे दया माया रहत रहन है। तो जैसे वही बगल में बाटिन हमारे मायके के थोड़ा जैसे हमारा गांव वहाँ है। हमारा गांव अलग है, इनका गांव अलग है, बस थोड़ी दूर पे है। लेकिन कहिए जैसे चली जाना तो कहिए कि खा लूँ खाना, अपने अनहु ले जाऊँ। तो यही सब जैसे मंदिर से आवत रहा है तब कहिए कि आवा बोलावत रहे तो उनके पैर से चलना होते। नहीं तो हम ना घरे हमरे आवत रहा है मिले 10 है 15 है हफ्ता में आवत रहे मिले बेचारा। जब से पैर से चल ना पाते तो नहीं आ पाते फ्रेंड्स, नहीं तो बेचारा मजबूर रहे पैर से। और इलाज तो बहुत करवाएं, दवा बहुत करवाएं, लेकिन आराम नहीं होता है। तो चलिए अब तबीयत नरम आ दिए बत्ती अपने से जलवाऊ पे। और चलिए हम थोड़ा सा खाना पीना का इंतज़ाम कर ली। सब्जी काट लिए है तो सब्जी चल के भूज दे होत रहा है, पकत रहा है फ्रेंड्स। भारत लोग के इतना 26 लोग को मार देन, बताओ कितना भारत वाले के सील सहनता बाटे। जोन कुछ काम करिए तो अच्छा का है का गलत है, का सही है का सही करता सही करता है गलत करता है। और जैसे पाकिस्तान वाले के उनके सब पे इतना कठोर दिला है कि उनके सबके दिल सील सहनता है ही नहीं है। इतने बावजूद भी इन्हें कि सुधर जाएं और हमला हुआ है जहाँ हुआ है, लेकिन तब भी वैसे को वैसे। हाँ फ्रेंड्स, टीवी में देखा तो दिमाग खराब हो जाता। और कि बताओ बेचार एक लोग के तो ऐसे 6 दिन अगर एकदम 6 दिन भरान शादी भाई, वो बेचारे लोग कितना रो रहे थे, कितना रो रहे थे। और धर्म हिंदू और मुसलमान अलग करके तुम मार रहे हो तो कितना ऐसे कितना बहुत दुख की बात है फ्रेंड्स कि बेचारे लोग कितना ऐसे अच्छे अच्छे लोग बेचारे अभी नई नई उम्र वाले सब लोग को मार दिए, अचानक से मार दिए। और जब हमारी शादी हुई थी फ्रेंड्स तो 2007 में भरे, 2008 में जब वो वहाँ बम्बई में मेरठ में रहे हम। तो 2008 में जहाँ बम्बई में हुआ ताज होटल हुआ जला राना, तो हुआ के ऐसे दिखाए बहुत बड़ा हमला। लेकिन तब भी कुछ भी नहीं करे रहन। अब बहुत धर्म पूछ के मारे ने ही की वजह से देखा पानी रोक देन वो रोक देन नहीं, जल्दी पानी उन्हें रोकत नहीं रहने पाकिस्तान वाले के। तो पहली बार सुना था कि पानी उन्हें रोक दिया अगर आना। और तो हमला हुआ है फ्रेंड्स। आज दिन भर समाचार थे हमके बंद कर दे, अब जिन देखा देखे और दिमाग खराब हो जाता। तो यही सब जिंदगी, यही सब कितना डर लगा था और डर भी है। और बेचारे जो लोग सैनिक लोग हैं वहाँ रात दिन पहरा देते हैं सब लोग। हम लोग तभी सुरक्षित सुरक्षित रहा था। ऐसे जैसे बात कर रहा था ना तो ऐसे खांसी आवे लगा था, सूखे सूखे पता ना ऐसे। तो खांसी आवे लगा अचानक से, ऐसे अचानक से पता नहीं क्या हो गया था। तो फ्रेंड्स, कैसे लगा वीडियो हमारा? वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना।
और फॉलो कर देना, और ऐसे ढेर सारा प्यार दुलार देते रहिएगा, बने रहिएगा हमारे साथ। फिर मिलेंगे हम आप लोग से अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, प्रणाम। पता नहीं क्या हो जाता।